किशन जी आपके लिए बहुत ही बेहतरीन शायरी है, ज़रा ध्यान से सुनिएगा। सुहाना मौसम और हवा में नमी होगी। किशन जी कि सुहाना मौसम और हवाओं में नमी होगी, आंसुओं की बहती नदी होगी, नदी होगी। मिलना तो हम तब भी चाहेंगे आपसे। किशन जी कि मिलना तो हम तब भी चाहेंगे आपसे जब आपके पास वक्त और हमारे पास सांसों की कमी होगी। जब आपके पास वक्त और हमारे पास सांसों की कमी होगी। आई लव यू किशन जी।